हेलो फ्रेंड्स, आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कॉफलेट सिरप के बारे में, जो कि सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी के लिए काफ़ी यूज़फुल सिरप है और ये आयुर्वेदिक चिकित्सक में काफ़ी यूज किया जाने वाला कॉफलेट सिरप है। तो आज के हम इस वीडियो में यह बात करने वाले हैं कॉफलेट सिरप के बारे में, जो कि काफ़ी फॉर्म में आती है, टैबलेट फॉर्म, ड्रॉप्स फॉर्म और सिरप फॉर्म में आती है और ये काफ़ी फ़ायदेमंद है खांसी और बलगम वाली खांसी के लिए। तो आज के हम इस वीडियो में यही बात करने वाले हैं कॉफलेट सिरप के बारे में, जो कि हिमालय कंपनी की बनाई हुई सिरप है और इसकी एमआरपी की बात करें तो 65 रुपये एमआरपी। इसके अलग अलग रेट्स हैं। यह 100 ml के पैकिंग में आती है और 200 ml के भी पैकिंग में आती है यह सिरप। अगर हम इसकी बात करें कॉम्पोजिशन की, तो इसमें काफ़ी अच्छे कॉम्पोजिशनों से मिलकर बना हुआ यह सिरप है, जैसे कि द्राक्षा, विष्णु, जूफा, गुरुची, वसाका, जटामासी, गोजिहा, नीलापरास, त्रिफला, त्रिकाटू, बिडांगा, कांताकारी, तेजा, इन सभी कॉम्पोजिशनों से मिलकर बना हुआ यह सिरप है और ये काफ़ी सारे ही नेचुरल इंग्रेडिएंट्स से मिलकर बने हुए हैं और ये काफ़ी फ़ायदेमंद है। अब हम बात करें इसके कॉफलेट सिरप का आपको यूज़ करने से क्या फ़ायदे होते हैं, आप इसे किस पर्पज़ में यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपको बलगम की खांसी है या सूखी खांसी है, गले में सूजन है, गले में खराश हो रही हो या एलर्जी हो, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो या यह एक एंटीऑक्सीडेंट के रूप में भी काम करती है, गले की खराश को भी दूर करती है, गले में सूजन हो उसको भी प्रॉब्लम को दूर करती है, छाती में जमे कफ को दूर करने के लिए काफ़ी यूज़फुल है, बलगम को दूर करता है, म्यूकस को पतला करके बलगम को पेशाब के जरिए निकालने का काम करता है। ये थे इसके फ़ायदे और इन सभी प्रॉब्लमों में आप इसे यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा सिरप है। अब हम बात करें इसकी डोज, तो आप इसे डोज डॉक्टर या फार्मेसिस्ट से कंसल्ट करके आप इसकी डोज को नियमित रूप से सलाह लें। जैसे अगर आप नॉर्मल व्यक्ति हैं तो आप इसे 5 से 10 ml सुबह शाम ले सकते हैं। अगर आप बच्चे हैं या किसी चीज़ों की प्रॉब्लम, मतलब कोई भी कोर्स चलता है आपका, बीपी शुगर पेशेंट हैं, तो आप एक बार डॉक्टर या फार्मेसिस्ट से ज़रूर कंसल्ट कर लें आप इसकी डोज के बारे में, और लेने से पहले आप इसके बारे में ज़रूर जानकारी ले लें डॉक्टर या फार्मेसिस्ट। अब हम बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट्स की, तो इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है और ये सभी नेचुरल इंग्रेडिएंट्स से बना हुआ यह कॉफलेट सिरप है, जो कि इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है। तो यही था कॉफलेट सिरप के बारे में जानकारी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी है तो प्लीज़ लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।